आओ, मैं तुम्हें अंडे बनाने सिखा रहा हूँ आज, जल्दी से। हाँ हाँ, जल्दी आ जाओ, मज़े करेंगे। हाँ, ये रख दिया मैंने तवे, ये मैंने प्याज डाला, ये देखता हूँ अंकल क्या बना रहे हैं आज। ये मैंने ऑमलेट डाल दिया। तुम आ जाओ, नमक वमक डाल के आओ, रेडी कर रहा हूँ मैं, बस तुम्हें आने की देर है, जल्दी आओ। हाँ हाँ, बस बन गया, रेडी है। हाँ हाँ, अरे ये क्या हो गया, ये मेरे जूते में क्या कर दिया किसने? ये तुमने किया है? मैंने नहीं किया। क्यों, तुमने किया है? नहीं, मैंने नहीं किया, रुको मैं तुम्हें बताता